वैद्य करनाल की तरफ से आपको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए, हमारी जो कोशिश है वो ये है कि आप सदा निरोग रहें। आज हमारे पास बहुत से प्रश्न हैं, इसलिए हम ज़्यादा ना बात करते हुए सीधे अपनी बात पे आते हैं। आज प्रश्न यह है, भूख नहीं लगती, गैस बनती है, उल्टी की तरह उल्टी आती है, आमल पित्त, दूध नहीं पचता, और इसके अलावा जो है हमारे पास जो खांसी है, जुकाम है और डकार आते हैं, और इसके अलावा जो है पेट के रोग हैं, पित्ती है। तो इन सब का सवाल का भाई ऐसी कोई चीज़ बताइए। ये कईयों के अलग अलग सवाल हैं, लेकिन मैं ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ जो सब में काम करेगी। किस प्रकार के से काम करेगी ये समझने की बात है। अगर भूख नहीं लगती तो अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काट कर उन पर नमक डालकर खाने से 15 मिनट पहले सर्वप्रथम इन्हें खाएं। स्वाद बढ़ाने के लिए चाहे तो नींबू का रस भी इस पर डाल सकते हैं। इन्हें खाने से भूख खुलकर लगेगी। अब इसके बाद दूसरा सवाल पूछा गया, गैस बनती है। पीसी हुई सौंठ 2 चम्मच में स्वादानुसार नमक मिलाकर आधा आधा चम्मच गर्म पानी से नित्य 3 बार फंकी लेने से गैस बनना बंद हो जाता है। तीसरा सवाल हमारे पास उल्टी के लिए है। 1 चम्मच अदरक के रस में स्वादानुसार नमक, काली मिर्च मिलाकर स्वाद लेते हुए चाटें। उल्टी जी मिचलाना ठीक हो जाता है। हमारा इसके बाद सवाल है, दूध नहीं पचता। यदि दूध नहीं पचता हो, दूध पीने से दस्त लगते हो, तो सौंठ को पीसकर 1/4 चम्मच दूध में मिलाकर पिए, इससे दूध पचेगा। देखिए, इसके बाद जो हमारा सवाल है वो ये है कि खांसी है। अदरक का रस 30 ग्राम लगभग, शहद 30 ग्राम मिलाकर नित्य 3 बार, हाँ जी, इस दवा को दिन में 3 बार चाटें। दमा खांसी के लिए उपयोगी है। गला बैठ जाए, जुकाम हो जाए तो यह योग लाभदायक भी, इसमें भी लाभदायक है। परहेज करना चाहिए, खटाई दही का प्रयोग ना करें। दमा को अदरक, इसके बाद जुकाम आ जाए। इसका अगला सवाल है जुकाम के लिए। जुकाम होने पर 2 कप पानी में 1 चम्मच अदरक के टुकड़े डालकर उबालें और 1 कप पानी रख लें। इसे छान कर स्वादानुसार दूध व चीनी मिलाकर सुबह शाम गर्म कर पिएं। आधा कप गर्म पानी में 1 चम्मच अदरक का रस, आधा चम्मच नींबू का रस मिलाकर पीने से नाक से पानी गिरना बंद हो जाता है। देखिए, इसके बाद हमारी आ जाती है डकार। डकार के लिए पूछा गया, 1 चम्मच अदरक का रस, 1/4 चम्मच काला नमक, आधा कप गर्म पानी मिलाकर सुबह शाम पीने से खट्टी कड़वी डकारें आना बंद हो जाती हैं। इसके बाद पूछा गया आम के बारे में। आम अर्थात कच्चा अनपचा अन्न, जब वह लंबे समय पेट में रहता है अनेक रोग उत्पन्न हो जाते हैं। पाचन संस्थान बिगड़ जाता है, पेट के अनेक रोग पैदा हो जाते हैं। कमर दर्द, संधिवात, अपच, नींद न आना, सिर दर्द आम के कारण होते हैं। ये सब रोग नित्य 2 चम्मच अदरक का रस प्रातः भूखे पेट पीते रहने से ठीक हो जाते हैं। देखिए, पित्ती अगर उछलती है, 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर नित्य 3 बार सेवन करके 2 घूंट पानी पिए, पित्ती निकलना बंद हो जाएगा। देखिए, वक्त ज़्यादा हो गया है, ज़्यादा लंबी ही हमारी आज की वीडियो बन गई है। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए। मेरे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब जरूर करें ताकि सबका फायदा हो सके।